ਮਾਹੀ ਵੇ ਸਾਨੂੰ ਭੁੱਲ ਨਾ ਜਾਵੀਂ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਾਂ ਹੀ ਦੇਰ ਨਾ ਲਾਵੀਂ। ਹਾਣ ਦਿਆ ਸਜਣਾ ਲੰਮੀਆਂ ਉਡੀਕਾਂ ਦਿਨ ਪਿਆਰ ਦੇ, ਮਾਹੀ ਵੇ ਸਾਨੂੰ ਭੁੱਲ ਨਾ ਜਾਵੀਂ। ਅੱਖ ਤੋਂ ਮਿਲਾਈ ਕਿਵੇਂ, ਪੈ ਗਈ ਜੁਦਾਈ ਕਿਵੇਂ, ਕਮਲੀ ਦਾ ਦਿਲ ਹੱਲਿਆ। ਮੱਚ ਗਈ ਦੁਹਾਈ ਕਿਵੇਂ, ਕੰਬ ਗਈ ਖੁਦਾਈ ਕਿਵੇਂ, ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਮਾਹੀ ਚੱਲਿਆ। ਮੱਲਾ ਵੇ ਘਰ ਛੇਤੀ ਆਵੀਂ, ਬੀਬਾ ਵੇ ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਤਰਸਾਵੀਂ। ਹਾਣ ਦਿਆ ਸਜਣਾ ਲੰਮੀਆਂ ਉਡੀਕਾਂ ਦਿਨ ਪਿਆਰ ਦੇ, ਮਾਹੀ ਵੇ ਸਾਨੂੰ ਭੁੱਲ ਨਾ ਜਾਵੀਂ। ਨਿੰਮੀਏ ਹਵਾਏ ਤੱਕ ਸੱਜਣਾ ਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਡੱਕ, ਕਰਦੀ ਜਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀਆਂ। ਆਖਦੇ ਤੂੰ ਬਿਨੇ ਸ਼ੱਕ, ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਹੋਇਆ ਹੈ ਵਕ, ਸੁਣ ਲੈ ਵੇ ਮੇਰੇ ਹਾਣੀਆਂ। ਵੇ ਬਹੁਤਾ ਚਿਰ ਨਾ ਤੜਫਾਵੀਂ, ਨਾ ਸਾਰੀ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਜਗਾਵੀਂ। ਹਾਣ ਦਿਆ ਸਜਣਾ ਲੰਮੀਆਂ ਉਡੀਕਾਂ ਦਿਨ ਪਿਆਰ ਦੇ, ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਦਿਸੇ ਨਾ ਤੂੰ ਅਸਾਂ ਨਹੀਂ ਮੋੜਨਾ ਮੂੰਹ, ਚੇਤਾ ਰੱਖੀ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆ। ਡੁੱਬੇ ਪਿਆ ਅੱਜ ਦਿਨ, ਸ਼ਾਮਾਂ ਪਈਆਂ ਤੇਰੇ ਬਿਨ, ਸਾਨੂੰ ਰੋਗ ਲਾਉਣ ਵਾਲਿਆ। ਖਤ ਸਾਨੂੰ ਖੈਰ ਦਾ ਪਾਵੀਂ, ਲਾਈ ਆ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਿਭਾਵੀਂ। ਹਾਣ ਦਿਆ ਸਜਣਾ ਲੰਮੀਆਂ ਉਡੀਕਾਂ ਦਿਨ ਪਿਆਰ ਦੇ, ਮਾਹੀ ਵੇ ਸਾਨੂੰ ਭੁੱਲ ਨਾ ਜਾਵੀਂ, अल्लाह दा ना ही देर ना लावीं। पंजाबी फिल्मी मौसीकी में मलका तरन्नुम नूर जहाँ की आवाज़ में गाए गए गीत हमेशा अपने सच्चे जज्बात, दिल का शायरी और रूह को छू लेने वाली मौसीकी की वजह से याद रखे जाते हैं। अज़ीम कादरी का लिखा हुआ ये गीत माही वे सानू भूल ना जावीं, महबूब की जुदाई, इंतज़ार, मोहब्बत और वफा की एक नहायत खूबसूरत अक्कासी है। इस गीत में एक आशिका अपने महबूब से इल्तिजा करती है कि वह उसे भुला न दे और जल्द वापस आ जाए, क्योंकि उसकी ज़िंदगी अब महबूब की मौजूदगी से ही वाबस्ता है। माही वे सानू भुल ना जावीं, अल्लाह दा ना ही देर ना लावीं। गीत का आगाज़ ही नहायत दर्द भरी दुआ और इल्तिजा से होता है। महबूब के जाने के बाद आशिका डरती है कि कहीं वो उसे फरामोश ना कर दे। वो अल्लाह का वास्ता देकर कहती है कि वापसी में देर ना करना, क्योंकि जुदाई का हर लम्हा सदियों के बराबर महसूस होता है। लम्हियाँ उड़ीकां दिन प्यार दे, इस बात की अलामत है कि मोहब्बत में इंतज़ार के दिन बहुत तवील और अज़ियतनाक होते हैं। दूसरे बंद में शायर महबूब से पहली मुलाकात की याद ताज़ा करता है। सिर्फ़ एक नज़र मिलने से मोहब्बत का आगाज़ हुआ, लेकिन किस्मत ने जल्द ही जुदाई लिख दी। महबूब के जाने से दिल बेचैन हो गया, हर तरफ आहो फ़ग़ां मच गई। हत्ता कि शायर मुबालगा आराई करते हुए कहता है कि गोया पूरी कायनात लर्ज़ उठी। ये सब चाहने वाली के शदीद जज्बात की अक्कासी है। तीसरे बंद में नीमिए हवाए तक सजना नुज़रा डक, यहाँ शायर हवा को अपना कासद बनाता है और इल्तिजा करता है कि नरम और ठंडी हवा वो मेरे महबूब के पास गुज़र तो उसे मेरा पैगाम पहुंचा देना। वो महबूब को बताए कि पहली मर्तबा जुदाई का दुख सहना कितना मुश्किल है। आशिका महबूब से दरख्वास्त करती है कि ज़्यादा देर तक उसे तड़पने न दे और रातों की नींद भी वापस लौटा दे। चौथे बंद में शायर ने कमाल कर दिया, जिन्ना चिर दिसे ना तू असा नहीं हो मोड़ना मुँह। ये बंद मोहब्बत की वफादारी और खुलूस की आईनादार है। आशिका कहती है कि जब तक तुम वापस नहीं आते, मेरी नज़रें तुम्हारी राह ही देखती रहेंगी, तुम्हें कभी फरामोश नहीं करूँगी। तुम्हारे बगैर दिन डूबते सूरज की तरह उदास और शामें वीरान हो गई हैं। महबूब से दरख्वास्त है कि कम अज़ कम अपनी खैरियत का एक ख़त ही भेज दिया करे, ताकि दिल को कुछ सुकून मिल सके और मोहब्बत का वादा हमेशा कायम रहे। अज़ीम कादरी ने नहायत सादा मगर दिल में उतर जाने वाले अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। हवा को पैगाम रसां बनाना, लंबे इंतज़ार को लम्हियाँ उड़ीकां कहना और शामों को महबूब की जुदाई से जोड़ना पंजाबी शायरी की खूबसूरत रवायात की बेहतरीन मिसालें हैं। नूर जहाँ की आवाज़ का जादू इस गीत को अमर बनाने में
ملکہ ترنم نور جہاں کی دلکش آواز کا بہت بڑا کردار ہے۔ ان کی آواز میں درد، محبت، انتظار و امید اس انداز سے جھلکتے ہیں کہ سننے والا خود کو اس کیفیت کا حصہ محسوس کرنے لگتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ گیت آج بھی پنجابی فلمی موسیقی کے یادگار نغموں میں شمار ہوتا ہے۔ یہ گیت ہمیں بتاتا ہے کہ سچی محبت صرف ملنے کا نام نہیں، بلکہ جدائی، انتظار، وفا اور امید کا دوسرا نام بھی ہے۔ محبوب سے بچھڑنے کے باوجود دل میں اس کی محبت زندہ رہتی ہے، اور یہی محبت انسان کو ہر لمحہ اس کی واپسی کی امید سے جوڑے رکھتی ہے۔ مائی وے سانو بھولنا جاویں اسی لازوال انتظار، محبت اور وفاداری کی خوبصورت داستان ہے۔ ناظرین، نور جہاں کو آپ جب بھی سنتے ہیں تو مسحور ہو جاتے ہیں۔ بر صغیر پاک و ہند کی یہ کوئل جس کو ہر ایک نے پسند کیا، آج بھی لوگوں کے دلوں میں اسی طرح تر و تازہ ہے جیسے آج سے 50-60 سال پہلے تھی۔ اسی لیے ہی نور جہاں کو ملکہ ترنم کا خطاب دیا گیا۔ ناظرین، روشن پوائنٹ آپ کا اپنا چینل ہے، اس کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، تاکہ آپ کے پاس ماضی کی یادیں اور خوبصورت شاعری کی تشریح پہنچتی رہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے۔ خدا حافظ۔